अस्सलाम वालेकुम। होममेड किचन में आप सबका स्वागत है। और मैं आज बना रही हूँ चिकन क्रिस्पी। उसके लिए हमें चाहिए आधा किलो गोश्त के ट्यूब्स और चाहिए स्वाद अनुसार नमक, 1 चम्मच हल्दी पाउडर, 1.5 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, 1 चम्मच अदरक पेस्ट, 1 चम्मच लहसुन पेस्ट, 1 बड़ा चम्मच सोया सॉस, थोड़ा सा विनेगर, 2 बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर। मैरिनेट करते हैं, नमक डालते हैं इसमें और इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर और इसमें डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर और इसमें डालेंगे थोड़ा सोया सॉस। इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़ा सा डालेंगे विनेगर, 2 चम्मच डालेंगे कॉर्नफ्लावर। अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। देखिए अच्छे से मसाला मैंने मिला लिया है। इसको हम रखेंगे 15 से 20 मिनट, उसके बाद ही हम इसको बनाएंगे। देखिए हमारा चिकन हो चुका है और हमारे 15 से 20 मिनट हो चुके हैं। मैंने फ्राई के लिए तेल गरम को रखा है। अब हम ये चिकन को फ्राई करेंगे। इसमें हम चिकन के ट्यूब्स डालेंगे। तो देखिए ये अच्छे से पक रहे हैं। इसे इसी तरह अच्छा थोड़ा ब्राउन कलर का करना है अपने को। हमें इसी तरह सब ट्यूब्स को फ्राई कर लेना है। अब हम बनाएंगे चिकन क्रिस्पी। उसके लिए ये हमारे चिकन तल के तैयार हैं और हमें चाहिए बारीक कटा हुआ लहसुन 3 से 4 कली, थोड़ी सी अदरक बारीक कटी हुई लंबी लंबी, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक टेस्ट पर, थोड़ा सा सोया सॉस, पीली शिमला मिर्च, हरी शिमला मिर्च, लाल शिमला मिर्च, आधी डली प्याज बड़ी कटी हुई और ग्रीन प्याज की पत्ती और टमाटर सॉस। चलिए अब पैन में 2 चम्मच तेल लेते हैं। उसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन, बारीक कटा हुआ अदरक, फिर डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, फिर डालेंगे हल्दी पाउडर, फिर डालेंगे थोड़ा सा नमक। इसे अच्छे से मिलाएंगे और डालेंगे टमाटर सॉस और डालेंगे सोया सॉस। अच्छे से भूनेंगे। फिर डालेंगे इसमें चिकन जो हमने फ्राई किए हुए हैं। डालेंगे ग्रीन शिमला मिर्च, पीली शिमला मिर्च, रेड शिमला मिर्च, प्याज, ग्रीन प्याज पत्ती वाली। इसे भी अच्छे से मिलाएंगे। ये देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है। ये देखिए चिकन क्रिस्पी तैयार है हमारा। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई कीजिए, अपने बच्चों को बना के खिलाइए, मेहमानों को खिलाइए। ये तीखा नहीं होता है और आप मुझसे इसका अनुभव ज़रूर शेयर कीजिए। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए।